ये लड़का इस लड़की को इस पाइप में छुपा देता है। तभी इस लड़की को खोजते हुए वहाँ पर ये आदमी आ जाता है और कहता है, तेरे साथ यहाँ पर एक लड़की थी, कहाँ गई वो? तब ये लड़का कहता है, कौन सी लड़की के बारे में बात कर रहे हो? तब ये आदमी कहता है, ज्यादा भोला मत बन, अभी वो लड़की तेरे साथ थी, कहाँ गई वो लड़की? तभी वहाँ पर ये लड़का आ जाता है और कहता है, सर आप लोग इतना शोर क्यों कर रहे हो? तब ये आदमी कहता है, भाई साहब अभी मैंने इस लड़के के पास अपनी बेटी को देखा था और अचानक वो लड़की गायब हो गई। तभी वहाँ पर ये लड़का आकर इस पाइप को खोल देता है कि उसके अंदर लड़की होती है। तब ये आदमी कहता है, पूजा बेटी तू तभी मैं सोचूं मेरी आंखें धोखा कैसे खा सकती है। दोस्तों अब आगे इस लड़की के साथ बहुत ही बुरा होने वाला है, लेकिन उसे जानने से पहले जो भी भक्त महादेव को दिल से मानते हैं वे जरूर से वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। तब ये आदमी इस लड़की की पुलिस स्टेशन लेकर चला जाता है।